Good afternoon, everyone. I'm Sonali from the Lukman IAS Institute, and I welcome all of you to this seminar. So first of all, I would like to brief about the Lukman IAS Institute in short. So this institute came into existence in the year 2011, and it adapted itself to the changing standards of the UPSC civil services examination from the very beginning. Now in this process, the teaching and the guidance approach of our faculties have been modified and included view-based approach, which is reflected in all our programs. To provide the best strategy to crack the civil services examination, our institute has prominent courses like GS Foundation regular batches, GS Foundation crash course, and various other optional subjects. So we have gradually included short-term programs like ethics case studies batches and editorial based classes and WSDP, that is writing skills and development program. So all these programs have really helped students to score those extra marks which they really needed to crack this examination. And just because of these innovative programs, our institute has given various top ranks in the last 8 years. The director of the Lukman IAS, Salamuddin Ansari sir, he is a very dynamic person and he worked really hard to shape up this institute. He has a good experience of teaching public administration, ethics and polity. So that's about Lukman IAS. So now I would like to call upon stage Ms. Shija to just give you a brief about the syllabus of the UPSC. Hello everyone. Thank you, Sonali. I hope you all are fine, right? So I just want to know कि आप लोग को syllabus के बारे में पता है. I think आप लोग ने थोड़ा सर्च किया होगा UPSC के syllabus के बारे में, pattern के बारे में. आप लोग सब UPSC के लिए prepare करने के लिए plan कर रहे हैं? No answer. Okay. तो how many already know about UPSC syllabus? Okay. Less number of students. So I would like to tell you about the UPSC syllabus today, so that you get an idea what is the pattern exactly of UPSC and what's about the syllabus. So there are three stages in total. First is prelims, second is mains, and third is interview, right? So in prelims you have two papers, which is GS and CSAT. So in the both papers would be 200 marks each, but the CSAT paper is a qualifying paper. Right, in CSAT at least आपको 33% score करना है, which is approximately 66 or 67 marks. So जब तक आप CSAT qualify नहीं करेंगे, आपका GS का paper check नहीं होता, right? So GS का paper जब आपका check, suppose आपने qualify कर लिया CSAT को, and जब आपका GS का paper check होता है, so prelims would be totally based on your GS performance, and cutoff would be change every year, right? जब आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाता है, तब आपके पास होता है मेंस का स्टेज. प्रीलिम्स आपका टोटली ऑब्जेक्टिव पेपर होता है, मेंस आपका टोटली सब्जेक्टिव पेपर है. मेंस में आपके पास टोटल 9 पेपर्स होते हैं, राइट? इन 9 पेपर्स देयर आर 2 लैंग्वेज पेपर इन फर्स्ट इज इंग्लिश लैंग्वेज एंड सेकेंड इज इंडियन लैंग्वेज. इंग्लिश लैंग्वेज इज कंपल्सरी फॉर एवरी वन, राइट? बट द सेकेंड लैंग्वेज पेपर यू हैव अ चॉइस, यू कैन चूज इन द कॉन्स्टिट्यूशन लैंग्वेजेस. Now there is the same thing as CSAT is qualifying here. In mains, the language paper is also qualifying. Each paper is 300 marks and the criteria is 75 marks in each paper, right? जब आपका
मेंस के लैंग्वेज क्वालिफाई हो जाते हैं. सो जो मेंस के मार्क्स आपके काउंट होने स्टार्ट होते हैं वो होते हैं आपके एसए के पेपर से, विच इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस यूपीएससी सिलेबस. सो एसए जो है वो आपका 250 मार्क्स का होता है, जिसमें अराउंड आपको 1200 टू 1250 वर्ड्स के एसए दो लिखने होते हैं. इन दैट आपको 8 टॉपिक्स दिए जाते हैं, 4 सेक्शन ए में, 4 सेक्शन बी में, राइट. सो 250 मार्क्स का आपका एसए का पेपर होता है. नाउ वी आर कमिंग टू अनदर पार्ट इज जीएस पेपर्स, दैट इज कॉल्ड जीएस पेपर 1, 2, 3 and 4. इन दैट जीएस वुड कॉल लाइक 1000 मार्क्स, बट दैट वुड बी डिवाइडेड इनटू 250. सो इन पेपर 1 यू हैव हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, ज्योग्राफी ऑफ द वर्ल्ड एंड सोसाइटी. इन पेपर 2 यू हैव पॉलिटी, कॉन्स्टिट्यूशन, गवर्नेंस, सोशल जस्टिस, इंटरनेशनल रिलेशन. In paper 3, there is economics and disaster management, and 2-3 other subjects are there. And in paper 4, it's a ethics, integrity and aptitude. So this is for GS all 4 papers. Now you have to choose a optional subject. So optional subject, you can choose any of the subject of your interest. Either aapka background match karta hai ya nahi, but if you want to take public administration or philosophy, jisme bhi aapka interest hai, UPSC will give you ki aap koi bhi ek optional subject choose kar sakte hain, and that is for 500 marks. The single papers, the single subject syllabus would be divided into 2 parts, that is paper 1 and paper 2. This is the मेन सिलेबस. वंस जब आपका मेन्स क्वालिफाई हो जाता है, नाउ दिस इन स्टेज ऑफ इंटरव्यू. इंटरव्यू इज फॉर 275 मार्क्स. सो जब आपकी फाइनल रिजल्ट आता है तो आपके प्रिलिम्स के मार्क्स काउंट नहीं होते. प्रिलिम्स इज जस्ट अ स्टेज आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखने का. जब आपकी फाइनल रिजल्ट आता है तब आपके जो मार्क्स काउंट होते हैं दैट इज फॉर मेन्स एंड योर इंटरव्यू. सो इट्स लाइक अ सिलेबस पैटर्न, बिकॉज राइट नाउ वी हैव अ शॉर्ट टाइम, सो बहुत ज़्यादा डिटेल में हम लोग इसको नहीं अभी शेयर कर सकते हैं. इफ़ यू गाइज हैव एनी डाउट, एनी क्वायरी रिलेटेड टू द सिलेबस और पैटर्न ऑफ द एग्जाम, यू कैन आस्क मी. आई एम अवेलेबल हियर, और इधर यू कैन कम टू आर सेंटर. वी हैव अ सेंटर इन ओल्ड राजेंद्र नगर एज वेल एज इन मुखर्जी नगर. सो यू कैन कम डाउन, यू कैन टेक वन ऑन वन काउंसलिंग, नो इश्यूज, वी विल हेल्प यू आउट. And thank you so much for your precious time. Now, I would call Sonali once again to continue this program. Thank you so much. So, thank you, Siza, for making the students aware about the syllabus of the UPSC Civil Services examination. So, now I would like to call up on stage Ms. Shahla Naz, ma'am, to brief you about our new initiative, that is Luqman IAS 400 Dreams. Thank you, Sonali, and very good afternoon to all of you. As Sonali has already told about the Luqman IAS Institute and its various innovative programs in short. Now today I will discuss in detail one such innovative program, that is Luqman IAS 400 Dreams. Now this program we have started last year only, that is in 2017-18. We conduct an all India level test at different regional centers, and this test is objective type. The syllabus is based on NCERT books. It is very simple test. And hello, and the test is objective type, and the syllabus is NCERT based. Now, what is the intention behind this particular Luqman IAS 400 Dreams? When a student aspires to become an IAS, that decision itself is a very great decision, a landmark in his life. So if a student has some constraint like a financial problem, does not get a proper guidance, or basically they don't get help from family, so Luqman IAS started this program to help those deserving candidates who want to become an IAS or IPS but could not do so. So what we do, we provide, really hurting,
We provide free of cost coaching to those students who want to be an IAS. Now, Luqman IAS 400 Dreams is a one-stop solution for all the students because it has two very unique features. Now, the first one is we provide free of cost education to all those students who are in top 100 ranks. Those who secure top 100 ranks in this particular test, they will be given free coaching for 10 months in GS Foundation course. So, the first 100 will get free coaching. The rest of the 300 students will get coaching, but at a concessional rate, depending on their ranks in this particular exam. So in total, we provide coaching to 400 students under this scheme for 10 months in GS Foundation. The second unique feature of this particular program is, that it is a comprehensive program. It is a complete program in itself. Because in GS Foundation, it covers all the four papers of general studies. And beside this particular thing, it also covers, the next slide, it prepares you students to face your prelims exam of UPSC, your mains exam, and then the interview, that is the final stage of this UPSC exam. So it makes you, prepares you for all the three stages of the UPSC exam pattern. Now this particular program, that is GS Foundation course, is having four papers, and beside this we have mentoring based prelims test series and mentoring based mains test series. Now mentoring is giving individualized attention by our faculties. So basically what happens when a student, they take the test, they write the answers, but they don't know like what wrong I have done in the particular test, how the answer should be written properly. So basically in all other educational setup, you don't get a chance to interact with the faculties at one-to-one session type. You are in a crowd of 500 people, you are in a crowd of 1,000 people. You don't get a chance to have a personal interaction with the faculties. So here in Luqman IAS, we give you the mentoring. Each and every student gets one mentor. After the test, if you want to discuss your paper with the faculty, they are available for you. You can get your strength, your weaknesses, whatever you have flaws in that particular test, wo aapko sara batate hain. So this is a very important feature of our Luqman IAS. So the second part of this particular GS Foundation is writing skill development program. Now this program focuses on how to write a proper answer. It's very important part because knowledge gather karke, different books padke, you will not fetch marks in UPSC. Because jo express karoge answer likhne ka, that is really, really matters a lot. So aap jab test likhte hain, to answer kaisa hona hai? Because in UPSC, every question demands little bit different treatment, little bit different orientation of answer writing. And most of the students, they lag behind in this particular aspect. So in writing skill development program, we only focus on how to write a proper answer as per the UPSC standard. In this particular program, we give only 5 questions in the classroom. Okay, the students, they attempt, and that particular 5 questions are discussed in the class, how to write it, how to start it, what definitions, what terms to be kept in mind. For example, in UPSC, a question is only of one part, but in some other case, it will be of 2 parts. In some other case, it will be of 3 parts. So how much weightage should be given to each part? How to write the answer? Which particular part should be written first and how it should be continued? So these all things are explained by our faculty in the classroom itself. So this is very important part of our GS program. Now the third is essay writing.
Now, essay writing is also very important because it is one of the paper, isn't it? One of the paper of our mains. Now, what happens? We give 8 tests on essay. Each test contains 8 topics of essay. So, in total, the students who are a part of this program, they get a topics of on 64 topics of essay in particular duration of 10 months. So you can attempt, you can practice at home, you can practice in the classroom, and that gets evaluated. Now, essay also requires a proper orientation as per the UPSC standard because it requires originality. It should be original. It requires in-depth analysis of the topics, whichever is given by the UPSC. It requires comprehensiveness. It requires continuity. So all these things are practiced in the classroom in the essay test series. Now the last is our editorials. Now this is also very important part of our GS Foundation badge. And it is based on the current affairs. Jo aajkal ho raha hai aapka, us pe based hota hai. And this is very important because jo hamare GS ke 4 papers hain, unme in current affairs se related topics ko समझने में हेल्प मिलती है. सो इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर ईडी क्लास, सो यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द सब ऑल द 4 सब्जेक्ट्स इनडायरेक्टली. सो दिस इज द एडिटोरियल क्लासेस. नेक्स्ट इज द लास्ट स्टेज, दैट इज इफ यू क्लियर योर प्रीलिम्स, इफ यू क्लियर योर मेंस होपफुली, सो यू विल बी गाइडेड फॉर द इंटरव्यू प्रोग्राम एज वेल. वी ग्रूम योर पर्सनैलिटी फॉर द फाइनल UPSC इंटरव्यू. So if you look into that, the GS Foundation batch of Lukman IAS gives you a complete package. You don't have to worry about that, ki aaj mere ko ek book pad liya, I have read one book, I have read too many books, I have read all, whatever. You students have a tendency to gather knowledge from all the various sources, but they don't know how to write. They don't know how to write an essay. They don't know how to update themselves for current affairs. So this particular program of Lukman IAS gives you a one-stop solution ke ha, you have enrolled, you have taken admission in this particular program, and you are free. You are tension-free, you just have to come, you have to give your 100% efforts in this. So I would like to conclude by saying all the best to all of you students. You become an IAS or IPS and serve the nation. Now, I would like to give some facts about this particular All India level test. The exam date of exam is on 14th of April, but you can register before 10th, okay? Now, the result will be declared on 20th, and the batch of GS Foundation will commence from 20th of May. So you can apply online, or you must have given the forms. You can fill it and give it to the staff. Second thing is, we have our online course fee concessions. This is little different because you can see also the offline students ke liye thoda alag hai, 100% hai unke liye discount, but here we give only 60% to the online students. So that facility is also available. So you can go through the details on our website. Now I would like to play the video message of our director, sir. You can just listen carefully, and I wish all the best. Thank you. Hello, friends and all promising candidates. Lukman IAS welcome you for its second session of 400 days program, which is going to be conducted in terms of All India test on 14th of April. And those candidates who will secure the first 100 ranks, and they will be provided absolutely free guidance program for GS Foundation, which includes test series and interview guidance, as well as the writing skill development program. This initiative by Lukman IAS is for those candidates who are very deserving, but they are not able to get a very right platform where they can get proper guidance. Therefore, we have initiated since last year
that is the first batch of 400 reads program, which is almost in the finishing end. The second batch we have announced after the success of the first batch, which the review of the candidates, you can also read on our websites what the candidates speak themselves about Lukman IAS and the quality of guidance that they have received in last 9 to 10 months. Therefore, if you are aspiring for civil services, which is still considered the best career in India, especially IAS, and if you are not getting a right platform and right guidance, as well as you struggle for also in terms of certain economic aspect, therefore, this is a very right platform where you can get quality guidance and a very systematic institutional support for your civil service dream as long as you appear in this examination and qualify. All the best. Thank you so much, ma'am, for giving the valuable information to the students about our new initiative, that is Lukman IAS 400 Dreams. And I would like to thank all of you for watching our director's video, and I hope that you all like the message of our director's video. So now, to authenticate the success of our students, I would like to brief about the toppers of Lukman IAS in the last 8 years. Like, we have given various top ranks in the past 8 years, like within 1 year of the foundation of our institute, we have given rank third, who secured rank third, Prince Dhawan, who secured rank third in the UPSC Civil Services examination, and Athar Amir, rank two, Gajal Bhardwaj, rank 40, Anupam Mishra, rank 80, Abhilash Mishra, rank 5, Anand Vardhaman, rank 7, Soumya Sharma, rank 9, and many more. So in total, our institute has given 650 selections in the last 8 years. So now I would like to invite Dr. G.R. Patil, who is currently IRS officer and also the faculty of geography in our institute, to talk about how one should prepare the civil services examination. Thank you. Friends, पहला सबसे फर्स्ट आल आल से आपका कॉलेज बहुत ही अच्छा है. वेरी नाइस. टू स्टार्ट, अभी जो पूजा जैन मैडम, डॉक्टर शशि शर्मा मैडम, शारदा गौतम मैडम, कमला विमल मैडम, कामला विमल, ओके, डॉक्टर सौरभ सर, ओके, डॉक्टर सुषमा मैम, डॉक्टर नाज मैडम, एंड आप सब जो अभी बैठे हैं कि व्हाट यूपीएससी के बारे में, कि व्हाट इज़ यूपीएससी, हाउ टू क्रैक द यूपीएससी, आपने अभी मैडम ने आपको बोल दिया कि हाउ टू प्रिपेयर फॉर द यूपीएससी एग्जामिनेशंस एवरीथिंग, ओके. बट ये स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें आपको बोलना चाहूँगा, फ्यू एक्सपीरियंस, मेरे कुछ एक्सपीरियंस है वो मैं आपसे शेयर करूँगा. द फर्स्ट थिंग, ये मैंने पहली बार देखा कि मेनी टाइम आई यूज टू गो फॉर द डिफरेंट टाइप ऑफ द सेमिनार्स, बट दिस इज द फर्स्ट सेमिनार वेयर द नंबर ऑफ द गर्ल्स इज वेरी, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्ल्स की नंबर है. काफ़ी बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट का, बॉयज़ की संख्या बहुत ज़्यादा होती है, और मुझे पर्सनली हमेशा लगता है कि गर्ल्स ने यूपीएससी प्रिपरेशन करना ही चाहिए. वहाँ उसका एक रीज़न है, मैं आपको बोलता हूँ. द रीज़न ऐसा है कि आई हैव सीन, मैंने देखा है, क्योंकि मैं मेरे प्रस्पेक्टिव से आपसे बात करता हूँ. द ड्यूरिंग माई प्रिपरेशन आई रीड, एंड इन इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज मैंने बहुत सारे इकोनॉमिक्स को पढ़ा है, बहुत सारे इकोनॉमी के बारे में मैंने स्टडी भी की है. बट मुझे हमेशा लगता है कि जितने माँ है दुनिया की, वो सबसे बेस्ट इकोनॉमिस्ट होती है.
उसका रीज़न ऐसा होता है, उसका रीज़न ऐसा होता है ना कि इकोनॉमी बहुत कम बजट में घर घर पूरा का पूरा देखना पड़ता है. ओके, फॉर्म यदि कोई सर्विस में होते हैं घर में तो फर्स्ट तारीख से लेके तो नियरली 20 तारीख तक सब कुछ चलते रहता है, बट आफ्टर 20 के बाद में सब कुछ बजट जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाता है. आज दे मैनेज वेरी प्रॉपरली. आज तक मैंने इंडिया का कौन सा घर ऐसा नहीं देखा कि जहाँ पे सी हाँ प्रॉब्लम्स आते होंगे लेकिन जो मैनेज करती वो माँ ही मैनेज करती है. सो यू हैव दैट इनहेरेंट कैपेबिलिटी. मुझे ऐसा लगता है कि जब ये देश चलाना होता है, यदि देश में कई अच्छे अच्छे प्लेस पे यदि जाना होता है तो गर्ल्स हमेशा वेरी डेडिकेटेडली बहुत अच्छा सिंसेरिटी से काम करती है. अभी तक जितने सिविल सर्वेंट देखे तो उसमें गर्ल्स का जो योगदान है, जो जिस अच्छी तरह से उन्होंने किया तो वो बहुत ही अच्छा है और आपको भी जाना चाहिए. नाउ वाय सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन? सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन ये इसीलिए, तो आज मैं सिविल सर्विसेज को बाद में आऊँगा, बट उसके पहले ना, यदि आप हम सब मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं एक्चुअली इसी बिकॉज, तो ये जो मिडिल क्लास फैमिली रहती है तो हमेशा ये लगता है कि हाँ स्टूडेंट है घर में, यदि आपने कहीं ग्रेजुएशन कर लिया कुछ तो कुछ सर्विस आपको देख आपको होना चाहिए. सो द फर्स्ट मोटो हमारे यूपीएससी का मोटो, ये बाद में का मोटो होता है, द फर्स्ट मोटो इज टू हैव द एनी सर्विस. कुछ ना कुछ तो हमारे पास एनी सर्विस होना चाहिए. यदि आपको यदि सर्विस ये होता है तो आज यदि आप पूरे इंडिया में देख लेते हो कि एवरीवेयर देर इज अ कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, हर टाइम कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन है. फॉर द यूपीएससी यू विल हैव टू अपियर द कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, बैंकिंग के लिए, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के लिए, रेलवेज में जाते हो तो वहां पे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन है. तो यूपीएससी एक ऐसी एग्जामिनेशन है, आफ्टर प्रिपेयरिंग द यूपीएससी एग्जामिनेशन यू कैन अपीयर एंड सक्सेसफुली क्रैक द एनी एग्जामिनेशन. यूपीएससी का सिलेबस ही इतना ब्रॉड है, यदि आप उस तरह से कंप्लीट कर लेते, यूपीएससी का सिलेबस यदि एक बार तैयारी कर लेते हो तो आप सब एग्जाम के लिए आप क्वालिफाई हो सकते हो और आप क्रैक भी कर सकते हो. सो काफी बार ये देखा जाता है कि जो यूपीएससी से स्टूडेंट एक बार देता है एग्जाम देता है ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो यूपीएससी के साथ में कभी उसमें फेल्यूर भी आ जाता है तो अदर एग्जामिनेशन भी वो पास कर सकता है, क्योंकि यूपीएससी का पूरा सिलेबस बहुत ही कॉम्प्रेहेंसिव है. और दूसरी बात, मुझे ये अच्छा लगा कि ये संस्कृत डिपार्टमेंट ने ये प्रोग्राम अरेंज किया था. आपको मालूम होगा, हाँ ये आपको मालूम होगा यूपीएससी में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट लेना होता है. ओके, तो एक ऑप्शनल सब्जेक्ट में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट आप संस्कृत भी ले सकते हो, तो संस्कृत इज ऑल्सो वन ऑफ द गुड ऑप्शनल सब्जेक्ट. सो और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो सिलेक्ट हुए उसमें कुछ स्टूडेंट थे कि जिन्होंने हिंदी भाषा में लिखा पेपर. ओके, एंड द वन इम्पॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बोलना ये चाहता हूँ, यू कैन अपियर दिस एग्जामिनेशन, ये एग्जामिनेशन कौन से भी लैंग्वेज में आप दे सकते हो. ओके, इन हिंदी में, इंग्लिश में, उर्दू में, एनी लैंग्वेज. आप मेंस के पेपर इंग्लिश में लिख के आपका इंटरव्यू आप हिंदी में दे सकते हो. सो दिस ईयर मीन लास्ट ईयर यूपीएससी ने ये चेंज किया, तो ये चेंज भी आप ये कर सकते हो. और दूसरी बात, आपका एक ऑप्शनल सब्जेक्ट तो संस्कृत, यदि आप अच्छी संस्कृत पे पकड़ है, आप लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर एक देख लो, ऑप्शनल सब्जेक्ट डिसाइड्स बहुत कुछ, डिसाइड करता है ऑप्शनल सब्जेक्ट, क्योंकि 500 मार्क्स का ऑप्शनल सब्जेक्ट रहता है. यदि आपका एक ऑप्शनल सब्जेक्ट तैयार होगा तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है. नाउ यूपीएससी के बाद आफ्टर द सिलेक्शन कुछ एक्सपीरियंसेस मैं आपको आपसे शेयर करूँगा. आफ्टर दैट बिकॉज टाइम बहुत कम है, उसके पहले सी आई हैव लॉट्स टू टेल, बहुत कुछ बोलने के लिए है, लेकिन टाइम के कंस्टेंट होने से मुझे ऐसा ज़्यादा अच्छा लगेगा इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी क्वेश्चन, वो हम अच्छी तरह से आपसे, इफ देर इज एनी डाउट्स. काफ़ी बार ये होता है ना, कोई सेमिनार हो गया तो बाद में जब बाहर जाते हो तो उस तरह से डाउट लेके आप चले जाते हो. इफ़ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी. मेरा अच्छा, आई एम बाय प्रोफेशन आई एम डॉक्टर, मैं डॉक्टर हूँ. ओके, जब मैं मैडम से बात कर रहा था, मैडम ने एक क्वेश्चन पूछा था कि उन्होंने एक अच्छी बात बोली कि दिस इज ओनली वन कॉलेज. मैंने कहा कि ये कॉलेज की स्पेशलिटी क्या है. ओके, वैसे दिल्ली मेरे लिए न्यू है. ओके, आई एम फ्रॉम महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में आपने मुंबई सुना होगा. ओके, दिस अ वन, हाँ उज अ ड्रीम सिटी, तो सपनों का शहर है मुंबई. ओके, तो आई केम फ्रॉम मुंबई, आई केम टू दिल्ली, आई सॉ द, मैंने देखे कि यहाँ के टॉप कॉलेजेस कौन से. काफ़ी कॉलेजेस में सेमिनार के लिए गया था, लेकिन जब सर ने मुझे बोला कि लुकमान आयस का हमारा एक सेमिनार है यहाँ पे दौलतराम कॉलेज, तो मैंने पहले पूछा कि व्हाट इज़ द स्पेशलिटी ऑफ द कॉलेज.
तो आज मैंने वो मैडम से ही पूछा कि क्या स्पेशलिटी क्या है कॉलेज के, तो वो बोला कि स्पेशलिटी ये है कि हमारे तीनों ब्रांच है, आर्ट कॉमर्स और साइंस बैकग्राउंड के तीनों नियरली 4000 गर्ल्स यहाँ पे पढ़ती है एंड वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज ऑफ द दिल्ली यूनिवर्सिटी एंड दिल्ली. मुझे अच्छा लगा ये सुन के. हाँ, और अच्छा तब लगता है, अच्छा तब लगता है कि स्पेसिफिकली गर्ल्स, जब गर्ल्स आगे जाते हो ना तो सोसाइटी में बहुत कुछ चेंज आता है और गवर्नमेंट की पॉलिसी ही इस तरह से. सो डेफिनेटली यू शुड प्रिपेयर फॉर दिस एग्जामिनेशन. ओके, तो मेरा मोटिव क्यों था, मीन से व्हाई आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग दिस एग्जामिनेशन, मैं आपको एक बोल देता हूँ तो आपको भी थोड़ा अच्छा लगेगा कि व्हाई शुड वी. आपने अभी सर ने बोला कि आफ्टर दिस कि आप एक यहाँ पे जाने वाले, आपकी एक टूर है. ओके, और मैं आपको डेस्टिनेशन भी सर की तरफ से बोल देता हूँ कि दैट इज द सीक्रेट. तो मुझे बोला गया कि हाँ आप भी बोल सकते हो कुछ नहीं, दैट इज वन ऑफ द बेस्ट प्लेस जहाँ पे आप जा रहे हो, दैट इज द कुरुक्षेत्र. ओके, तो कुरुक्षेत्र, जब आप कुरुक्षेत्र में जाओगे तो कुरुक्षेत्र का हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस बहुत बड़ा है. ओके, नाउ व्हाई आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द यूपीएससी एग्जामिनेशन. मैं डॉक्टर था, सब कुछ अच्छा चल रहा था, मेरा हॉस्पिटल था, मैं क्लिनिक प्रैक्टिस करता था, गवर्नमेंट में मैंने प्रैक्टिस की थी और कौन सा भी डॉक्टर आप कंसीडर कर लो तो अच्छा खासा पैसा मिलता है उसको. ओके, बट व्हाई द सिविल सर्विसेज? सिविल सर्विसेज इसीलिए कि यदि आपको पूरा इंडिया घूमना होगा एंड दैट टू बी गवर्नमेंट के, ओके, दैट टू बी नॉट बाई योर पॉकेट मनी, तो मुझे लगता है कि यूपीएससी इज वन ऑफ द बेस्ट वे. ओके, एंड द ओनली ड्रीम, मेरा एक ही ड्रीम था, मैं आपको बोलता हूँ, द ओनली ड्रीम मेरा एक ही ड्रीम था बस, उसके सिवा कुछ ज़्यादा ये नहीं था. द ड्रीम इतना ही था कि लाल बहादुर शास्त्री अकेडमी इज अ वन ऑफ द बेस्ट अकेडमी ऑफ द वर्ल्ड एंड वन ऑफ द बेस्ट अकेडमी ऑफ द इंडिया. इंडिया की तो बेस्ट इंस्टीट्यूट है, जहाँ पे यूपीएससी से आप जब सिलेक्ट हो जाओगे तो मसूरी में इंस्टीट्यूट है. मुझे वो इंस्टीट्यूट देखना था, मेरा यह सपना था कि वेन एवर आई विल गो टू द गेट्स, एंटर टू द गेट ऑफ द मसूरी, आई विल टेक अ सेल्फी एंड आई विल पोस्ट इट ऑन द फेसबुक. वो मेरा क्या, हर एक जो सिविल सर्विसेज में प्रिपेयर करता है हर एक का वही सपना रहता. इट इज़ अ बेस्ट इंस्टीट्यूट. मैं ऐसा बोलता हूँ, आपने वो चक दे इंडिया देखा होगा. ओके, चक दे इंडिया में वो लास्ट टाइम शाहरुख खान बोलता है कि वो 45 मिनट या 40 मिनट वो आपसे कोई चुरा नहीं सकता. ओके, दिस आर द डेज कि वो कोई चुरा नहीं सकता. ऐसी आप कितना भी बड़ा हो जाओ बट यू विल नॉट गेट दैट एक्सपीरियंस व्हेन यू विल गो देयर एंड यू विल टेक द लेक्चर्स इन द लाल बहादुर शास्त्री अकेडमी. लाल बहादुर शास्त्री अकेडमी में वो लोग आते हैं कि वो जो इंडिया के सबसे बेस्ट लोग होते हैं, ब्यूरोक्रैट्स आते हैं. सी द ब्यूरोक्रैट्स, कुछ ब्यूरोक्रैट्स पूरा लाइफ लगा देते हैं, अलग अलग प्रोजेक्ट्स पे काम करते हैं. ओके, तो ये दिस कंट्री, इसको आगे लेने में हर एक का जितना जिनका जिनका कॉन्ट्रीब्यूशन होता है और वो टॉप लोग आपको वहाँ पे लेक्चर देने के लिए आते हैं. ओके, ड्यूरिंग माय पीरियड हमारे राष्ट्रपति वहाँ पे आए थे राष्ट्रपति को मिलने के लिए, उनको सामने देखने के, क्वेश्चन पूछने से. ओके, वो हम मुझे अपॉर्चुनिटी मिली. किरण बीदी मैडम आए थे. ओके, देर आर द बहुत सारे लोग आए थे. ओके, ये बहुत ही एक अच्छी बात रहती है. और दूसरी बात, आफ्टर द क्रैकिंग दिस एग्जामिनेशन आपको इंडिया, ओके, आपको भारत दर्शन का चांस मिलता है. 2 मंथ आपको अलग अलग एरियाज पे जाने का चांस मिलता है. आपको पूरा इंडिया आप देख लेते हो, फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, ईस्ट टू वेस्ट. मुझे ऐसा लगता है कि ये मोटिवेशन के लिए बस होगा. ओके, द आपको, ओके, दिस इज फर्स्ट थिंग. द सेकंड थिंग, यदि आपको कहीं पे एजुकेशन लेना है, बाहर जाना है, आफ्टर आप इफ आपने कुछ अलग अलग एरिया से, हर आदमी से एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि हमारे सोसाइटी का एक प्रॉब्लम है, हम जब कॉलेजेस में पढ़ते हैं, कॉलेजेस में जनरली हमारा टैलेंट इस बेसिस पे होता है कि जहां जिसको ज्यादा मार्क्स मिलते हैं. बट इट इज नॉट दैट. यूपीएससी वो बोलती है कि मार्क्स वगैरह कुछ नहीं, इफ यू आर ग्रेजुएट, आप पास हो, आप आओ हमारे एग्जामिनेशन दो, यू क्रैक द एग्जामिनेशन, और बाद में वो ट्रेनिंग देते हैं. लेकिन आप जब ट्रेनिंग पे फील्ड पे जाते हो ना, यू हैव ईच एंड एवरी कैंडिडेट हा इट्स अलग अलग एबिलिटीज होते हैं, अलग अलग एबिलिटी से, अलग अलग एरिया से, अलग अलग सोर्स से आप काम करते हो और वो जो प्रॉब्लम्स रहते हैं, सोसाइटी के प्रॉब्लम्स रहते हैं, वो सॉल्व करने के लिए प्रयास करते हो. अलग अलग लोग अलग अलग ट्राई से वो प्रयास करते हैं कि देर आर द, सपोज कहीं पे एजुकेशन का प्रॉब्लम होगा, वुमेंस एजुकेशन का प्रॉब्लम होगा, या कहीं प्रॉब्लम्स होंगे वो सॉल्व करते हो.
तो यदि आपको रियल सेंस में यदि कुछ काम करना होगा, ओके, लोगों के लिए काम करना होगा, तो सिविल सर्विसेज इज वन ऑफ द बेस्ट वे कि वह जहाँ से आप इंटर करते हो. और बाद में भी आपको यहाँ से जाके कुछ फॉरेन यूनिवर्सिटी की डिग्री लेना होता है, तो आपको आफ्टर द फ्यू ईयर्स, कुछ ईयर्स के बाद गवर्नमेंट आपको चांस देती है, आप वहाँ पर पढ़ना चाहते हो तो वो भी आप पढ़ सकते हो. सो इन अ शॉर्ट मैं आपको ऐसा बोलता हूँ कि दिस इज वन ऑफ द बेस्ट वे कि जहाँ से आप आपके हर ड्रीम फुलफिल कर सकते हो. एंड द फ्यू मिथ्स मैं आपको बोल देता हूँ. मिथ्स ये है कि एग्जामिनेशन बहुत टफ है, वेरी रॉन्ग. मैंने मैडम को बोला कि यू आर द मोर फॉर्चुनेट, इसीलिए फॉर्चुनेट है कि ये एग्जामिनेशन ऑल ओवर इंडिया होती है, अलग अलग एरिया से लोग आते हैं. आप देखो गांव से जो बच्चा स्पेसिफिकली, इफ एनी स्टूडेंट हु इज स्टडिंग इन द बिहार स्मॉल विलेज में पढ़ता होगा, तो देखो वहाँ को, वहाँ से उसको दिल्ली में आने के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी होती है. आप दिल्ली में रहते हो, आपके लिए कुछ और, आप इतना अच्छा कॉलेज में ये होते हो, लेकिन स्टूडेंट जब बाहर से आते हो, आप यदि रोड राजेंद्र नगर गए, मुखर्जी नगर गए, तो आप कभी भी लाइव देख लो वहाँ से स्टूडेंट किस सिचुएशन में वो पढ़ाई करते हैं. सो यू आर द मोर फॉर्चुनेट. एंड सेकंड फॉर्चुनेट थिंग इज दैट इतना अच्छा कॉलेज है, यहाँ का रिसोर्स आप यूज कर सकते हो. आप अच्छे कॉलेजेस यहाँ पे इंस्टीट्यूट है, लुकमान आयस का ड्रीम 400 प्रोजेक्ट तो बहुत ही अच्छा है. मुझे हमेशा इसलिए अच्छा लगता है कि इन कमर्शियल वर्ल्ड कोई फ्री नहीं देता, कोई भी फ्री नहीं देता यार. आप पढ़ाई करो, 100 स्टूडेंट फर्स्ट 100 में आप रैंक लाओ, यू विल गेट ईच एंड एवरी थिंग. मीन्स मैंने लास्ट एंड में वहाँ पे पढ़ा रहा था. आई शेयर वन एक्सपीरियंस ऑफ द वन स्टूडेंट. एक स्टूडेंट था वो बिहार से था, उसने 3 बार मेंस एग्जामिनेशन लिखा था एंड 4th टाइम इस टाइम वो मेरे पास आया. दैट टाइम ही वॉज सो फ्रस्ट्रेटेड और बहुत ही अच्छा स्टूडेंट था वो, इसीलिए मेरे पास आया था. वो बोला कि एक्चुअली मुझे ना वो चांस ही नहीं मिला कि वहाँ पे मुझे प्रिपेयर करने के लिए, ये एग्जाम के लिए क्या प्रिपेयर करना चाहिए क्या नहीं ये मुझे मालूम नहीं था. मुझे लुकमान 400 वो जो उनका ड्रीम प्रोजेक्ट प्रोग्राम था उसमें उनको चांस मिला. 1 साल तक उसने प्रिपरेशन की, इस साल उसने उसकी प्रिपरेशन लेवल बहुत अच्छे. बाद में हमारे मुलाकात हुई तो मैंने कहा कि कुछ ये मत करो, हम डेफिनेटली आपके लिए काम करेंगे. सो द दिस टाइप ऑफ द प्रोजेक्ट ऑलवेज आपके लिए बहुत ही अच्छा है. आपने इन्हें बहुत ही अच्छी तरह से वहाँ पर पार्टिसिपेट होना चाहिए. हमारा प्रॉब्लम्स क्या रहता है, हमारा स्टूडेंट का प्रॉब्लम ये रहता है कि देर आर यन नंबर ऑफ थिंग्स. आप यहाँ से अभी बाहर निकल जाओगे, आप बाहर निकल जाओगे तब देखोगे कि यार ठीक है आज प्रोग्राम था. कॉलेज में तो बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं, बट मैं आपको एक बात बोल देता हूँ, जब तक आप ये कैंपस के अंदर तक हो ना आप सिक्योर हो. इसका मतलब 3 साल तक आपको कुछ कोई नहीं बोलेगा, आफ्टर 3 ईयर्स, आफ्टर 4 ईयर्स और द 5th ईयर जब आप बाहर जाओगे, बाहर बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है और कॉम्पिटिशन जब आपको फेस करना होगा ना तब आपको रियालिटी समझ आएगी कि एक्चुअली सिचुएशन क्या है. तो द बेस्ट वे जितना ही होता है कैंपस में जितना दिन तक हो उतना दिन तक आप इस तरह से काम करो कि जिस पे एटलीस्ट यू सेट वन गोल और वो गोल फुलफिल करने के लिए काम करना स्टार्ट कर दो. यूपीएससी की प्रिपरेशन के बारे में एक मिथ है कि इट्स वेरी डिफिकल्ट. नो, इट्स अ वेरी सिंपल एग्जामिनेशन. यदि आपको राइट काइंड ऑफ अप्रोच मिल गया, आपको अच्छा गाइडेंस यदि आपको मिल गया, तो आप ये एग्जामिनेशन क्रैक कर सकते हो. स्टूडेंट बोलते हैं कि कितने साल लगते हैं यूपीएससी एग्जाम क्रैक करने के लिए. ओके, बहुत सारे स्टूडेंट आपको मिलेंगे वो बोलेंगे 4 साल लगते हैं, 5 साल लगते हैं, 6 साल लगते हैं. नो, दैट इज ऑल्सो मिथ. आप 1 साल यदि ठीक तरह से प्रिपरेशन करते हो, आप ग्रेजुएशन के फर्स्ट लेवल पे हो, सेकंड लेवल पे हो, तब से ही कुछ बेसिक सब्जेक्ट, फॉर एग्जाम्पल हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ये तो कहीं भी आप पढ़ सकते हो, ये कॉलेज में भी पढ़ सकते हो. यहाँ से आपने पढ़ने के लिए स्टार्ट कर दिया, यहाँ से कुछ नोट्स बनाना स्टार्ट कर दिया, पेपर रीडिंग प्रॉपर करना स्टार्ट कर दिया, तो मुझे लगता है कि 3 साल में या आपका 1 साल में अच्छी तरह से प्रिपरेशन हो जाता है. आफ्टर दैट यू कैन टेक द कोचिंग प्रॉपरली और मुझे लगता है कि 1 साल में विद इन 1 ईयर यू कैन क्रैक दिस एग्जामिनेशन. मान लो कि आज दौलतराम कॉलेज के इस सेमिनार हॉल में आप यहाँ पे बैठे हो, इफ यू आर प्रिपेयरिंग, आपने अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लिया, 1 साल के बाद लाल बहादुर शास्त्री अकेडमी के आपके उस कैंपस में आप रहोगे एंड आफ्टर दैट एवरी थिंग विल बी चेंज. सब कुछ चेंज हो जाएगा, आप समझ ही नहीं सकते इतना बेसिस पे आप चेंज हो जाओगे. नाउ द मैं एक लास्ट पॉइंट बोलूंगा क्योंकि टाइम का रिस्ट्रिक्शंस है, बट कुछ क्वेश्चंस मैं आपसे लूंगा. इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी. ओके, स्टूडेंट फेल क्यों होते? स्टूडेंट फेल इसीलिए होते कि उनका क्लियर कट गोल नहीं रहता. क्लियर कट गोल मतलब आपने यदि कुछ गोल सेट कर लिया, फॉर एग्जांपल आप यदि बोला कि मुझे ऐसे, आई गिव वन एग्जांपल, आपने एक गोल सेट कर लिया कि मुझे यूपीएससी क्रैक करना है, ये हो गया आपका एक जनरलाइज गोल. आपको क्लियर होना चाहिए कि आपको यूपीएससी क्लियर करना है, हम 1 साल प्रिपरेशन करेंगे, प्रॉपर प्रिपरेशन से हम इतना पढ़ाई करेंगे उससे हम यूपीएससी का प्रिपरेशन मेरा ठीक तरह से हो जाएगा. द फर्स्ट थिंग. द सेकंड थिंग, निगेटिविटी. हमारे इसमें
बहुत सारी निगेटिविटी होती है. कोई स्टूडेंट आ गया वो बोलेगा कि अरे क्यों इतना पूरा साल पड़ा हुआ है, हम बाद में आज तो ये कर लेंगे वो कर लेंगे. बट नो, आप प्रॉपर सीरियसली आप प्रिपरेशन करो. आप उस इरा में हो कि जहाँ पे कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है. आपको मालूम नहीं होगा कि बिहार में बैठा हुआ स्टूडेंट, जो नॉर्थ में बैठा हुआ स्टूडेंट, महाराष्ट्र में बैठा हुआ स्टूडेंट, तमिलनाडु में बैठा हुआ स्टूडेंट, ऑल दे आर कमिंग हियर एंड द प्रिपेयरिंग फॉर दिस एग्जामिनेशन. एक साल तक यदि हर एक स्टूडेंट यहाँ पे प्रिपेयर करता है, आपको आपने एक दिन ठीक तरह से प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर लिया, तो मैं आपको बोलता हूँ विद इन वन ईयर यू कैन क्रैक दिस एग्जामिनेशन. ठीक है, ओके. मैं आई विल टेक फ्यू कुछ क्वेश्चंस लूँगा, दैट देन विल कंक्लूड अवर, एटलीस्ट मैं मेरा जो लेक्चर है वो कंक्लूड करूँगा. बट आई विल लाइक टू टेक फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम यूर साइड इफ यू हैव. यस, कोचिंग वन ईयर. हाँ, नियरली 8 मंथ होता है. मैं 1 ईयर में प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की सब प्रिपरेशन वहाँ पे हो जाती है. नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है. नो नो नो, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं. ओके, हाँ हाँ. हाँ, डिप्लो बट नहीं, हमेशा एक अच्छा नहीं, हमेशा ये अच्छा रहता है कि यदि आप अर्ली स्टार्ट करते हो तो यू विल गेट अपॉर्चुनिटी टू स्टडी. आपको ज़्यादा टाइम मिल जाता है, उस टाइम में आप बहुत कुछ आगे भी कर सकते हो. तो बेस्ट वे आप अभी किया तो बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए. अरे वो बहुत बेसिक लेवल पे है. इट इज़ ऑफ द बेसिक लेवल, इट्स अ बेसिक लेवल, बेसिक लेवल पे है. ऐसा ऐसा कुछ नहीं है. ठीक है, NCERT आप पढ़ लेते हो तो भी बहुत हो जाता है. ठीक है, ओके. हाँ हाँ, देख मैं आपको एक बात बोल देता हूँ. स्पेसिफिकली हिंदी मीडियम स्टूडेंट का एक दिक्कत होता है, हिंदी मीडियम स्टूडेंट का एक दिक्कत होता है कि देर आर वेरी हाई अप चांसेस टू क्रैक द एग्जामिनेशन बाय द हिंदी मीडियम ऑल्सो. बट हिंदी मीडियम के स्टूडेंट का ये होता है कि वो एक बार हिंदी पढ़ लिया तो हिंदी के बाद में थोड़ा भी इंग्लिश थोड़ा भी पढ़ना नहीं चाहते. आप ऐसा मत करो. दैनिक आपने जो राष्ट्रीय संस्करण बोला, दैट इज़ गुड. एंड द TV पे शो है, स्पेसिफिकली DD न्यूज चैनल जो है ना, वहाँ पे जो टॉक शोज है ना, दिस टॉक शोज आर वेरी गुड. आप वो टॉक शो देख सकते हो. ठीक है, हाँ. BBC न्यूज, BBC हिंदी में भी आ गया, यू कैन सी द BBC न्यूज ऑल्सो. बट आई सजेस्ट रादर द लोकसभा TV, राज्यसभा TV एंड DD न्यूज, क्योंकि उसमें जो इन्फॉर्मेशन होती है वो काफ़ी ऑथेंटिक होती है. नहीं, मैं आपको एक पॉइंट बोल देता हूँ स्पेसिफिकली ये सबके लिए. बहुत अच्छा क्वेश्चन है. द बेस्ट वे टू प्रिपेयर इज दैट गो थ्रू द लास्ट ईयर पेपर्स. आप लास्ट ईयर का पेपर आपको मिल जाता है यहाँ पे मार्केट में, हर ऑप्शनल सब्जेक्ट का मिल जाता है, ऑप्शनल सब्जेक्ट GS. और वो जो पेपर है ना स्पेसिफिकली संस्कृत से रिलेटेड, संस्कृत का सिलेबस एक बार देख लो. संस्कृत का सिलेबस आपके जो टीचर हो गए, वो जो मैडम हो गए, उनको एक बार दिखा लो और उनसे डिस्कशन करके आप संस्कृत की प्रिपरेशन कर सकते हो. टेस्ट सीरीज के नहीं, देखो आंसर राइटिंग यू विल गेट, काफ़ी ज़्यादा लोग लेते हैं. आपके डिपार्टमेंट में डिस्कस कर सकते हो, नहीं तो आप ओल्ड राजेंद्र नगर यहाँ पे भी गए तो काफ़ी लोग ये करते हैं, मिल जाता है वो. दैट इज़ नॉट अ बिग इशू, वो कुछ बहुत बड़ा इशू नहीं है. हाँ यस, ठीक है, करेक्ट, एग्जैक्टली, ओके, यस. फ्रेंड्स एनी वे, बस लास्ट इतना ही मैं आपको बोलूँगा.
यू प्रिपेयर फॉर द यूपीएससी एग्जामिनेशन, प्रॉपरली प्रिपेयर करो. यदि आप यूपीएससी प्रिपेयर कर लेते हो तो यूपीएससी के साथ में अदर एग्जामिनेशन की भी आपकी प्रिपरेशन हो जाती है. दिस इज फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, यू क्लियर, आप पहले एक बार गोल सेट कर लो. थर्ड पॉइंट मैंने आपको बोला तो यस, जो ड्रीम 400 बैच है उसके लिए जो कुछ क्वेश्चन पेपर अभी निकलेगी, आप एटलीस्ट गिव द अपियर फॉर दिस एग्जामिनेशन. ओके, तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाएगी कि आप ठीक तरह से प्रिपेयर कर सकते हो. ओके, लास्ट इतना ही बोलूँगा. ओके, जब आपका ड्रीम अच्छा होगा, ओके, देर इज अ वन स्टेटमेंट, द पेन ऑफ द डिसिप्लिन इज ऑलवेज वेरी लेस देन द पेन ऑफ द रिग्रेट. पेन ऑफ द रिग्रेट का मतलब ये होता है कि जब हम सोचते हैं लेकिन हमें वो हम क्रैक नहीं कर सकते, पूरा टाइम हमारा निकल जाता है सोचने में. दैट्स व्हाई दिस स्टेटमेंट ऑलवेज आप याद रखो, द पेन ऑफ द डिसिप्लिन इज लेस मच लेस, मीन्स जब प्रिपरेशन करोगे उसका पेन बहुत कम होता है देन पेन ऑफ द रिग्रेट. बस ये एक थॉट आपको मैं छोड़ के जाता हूँ. एंड आपके फ्यूचर के लिए मैं अपेक्षा करूँगा कि मैक्सिमम स्टूडेंट जब हम नेक्स्ट टाइम आएंगे तो मैं देखना चाहता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट हैं यूपीएससी में वो अपियर हो गए और कुछ का रिजल्ट यहाँ पे होगा. और नेक्स्ट टाइम जब आप यहाँ बैठे होगे तो नेक्स्ट टाइम आप यहाँ बैठे होगे. आपके फ्यूचर के लिए मैं अच्छा हार्दिक शुभकामना देता हूँ एंड द बेस्ट ऑफ लक. थैंक यू. Thank you so much, sir, for giving the students proper guidance about the UPSC. And now I would like to share our 400 Dreams previous year students' feedback with all of you. Intense competition and nowadays, so it requires a proper guidance or proper knowledge.
when I came to know about 400 peaks through my girlfriend, I gave this test. Even I went earlier to do this. And now, as part of the motto of Ansari sir, to empowering student, and really I am feeling empowered. I hope कि आप लोग को सबको प्रोग्राम के बारे में जान के 400 ड्रीम्स के बारे में जान के अच्छा लगा होगा और शायद आप लोग थोड़े इंस्पायर भी होंगे. अगर अभी तक सोच रहे थे तो शायद आप प्रॉपर माइंड सेट कर लेंगे कि हमें यूपीएससी के लिए प्रिपेयर करना चाहिए. सो जो स्टूडेंट्स अभी फॉर्म नहीं फिल कर पाए हैं वो ऑनलाइन हमारी वेबसाइट पर जाकर भी अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं. एंड आप अपने किसी भी फ्रेंड को रेफ़र कर सकते हैं जो भी यूपीएससी के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हो. मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें कोई बॉन्डिंग है कि आप लोग ही कर सकते हैं, आप किसी को भी रेफ़र कर सकते हैं. फॉर एनी क्वायरी जैसे मैंने आपको बोला आप लोग सेंटर पर हमारे साथ विजिट कर सकते हैं. वहाँ पर आपके जो भी डाउट्स होंगे जो भी क्वायरीज होंगी हम लोग उनको क्लियर करेंगे. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम.